शेर अपने जन्म के समय से ही लड़ना शुरू करता है। बचपन में इसे बड़े शेर बुली करते हैं और अगर इनके झुंड का मुखिया शेर फाइट में हार जाता है तो नया शेर सभी छोटे बच्चों को मार डालता है। जब शेर के बच्चे 3 साल के होते हैं तो इन्हें झुंड से बाहर फेंक दिया जाता है। इसके बाद इन्हें जवान शेरों से लड़कर जीतना पड़ता है। जीतने के बाद इन्हें एक झुंड मिल जाता है और झुंड का मुखिया बनने के बाद भी इन्हें आए दिन दूसरे शेरों से लड़कर झुंड को बचाना पड़ता है। इसके बाद जब ये बूढ़े हो जाते हैं तो इन्हें झुंड से बाहर फेंक दिया जाता है और शिकार न करने के कारण ये भूख प्यास से मारे जाते हैं। नंबर 2, मेंढक अपनी आंखों से अपने खाने को निगलता है और ऐसा करते हुए आप इस स्लो मोशन वीडियो में देख सकते हो। नंबर 3, कैट्स को हम इंसानों से 6 से 8 गुना ज्यादा साफ दिखाई देता है, इसलिए बिल्लियां अंधेरे में बिल्कुल साफ देख सकती है।